इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये कलमा जो है इस हवाले से बड़ा मानी खेज कलमा है। ये नहीं कि सिर्फ किसी मौत की खबर सुनते ही हमारी जुबान पर ये अल्फाज आने चाहिए। किसी भी मुसीबत में, किसी तकलीफ में इंसान जो है फौरी तौर पर एहसास अपने जहन में जो है उसको मुस्तौली कर ले कि मेरा अंजाम क्या है, ये दुनिया नहीं है, यहाँ की ये तकलीफ आर्जी है, मुसीबत आर्जी है, बीमारी है, गुजर जाएगी इंशाअल्लाह। असल जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं तो एक मुसाफिर हूँ जिसे इस दुनिया में भेजा गया और यहाँ अपना जो भी तवी जिंदगी है उसको पूरा करके मैं फिर अपने रब के हुजूर लौट जाऊंगा। व इन्ना इलैहि राजिऊन।